आज जब मैं सुबह सोकर उठा तो बारिश हो रही थी। मेरी बेटी बारिश में खेल रही थी। आसमान में बिजली चमक रही थी। मौसम बहुत सुहाना था, लेकिन बारिश धीमे धीमे हो रही थी। फिर मैं भी अपनी छोटी बेटी को लेकर बारिश में बाहर आ गया। फिर हम तीनों बारिश का आनंद ले रहे थे। मौसम बहुत अच्छा हो रहा था। आसमान में बादल और छोटी छोटी बूंदों की फुहार मन को खुश कर रही थी। मुझे पढ़ाने जाना था। मेरी बाइक में शायद हवा कम हो, चेक कर रहा था। जब मैंने चेक किया तो हवा ठीक थी। फिर मैंने वापस बाइक को बारिश की वजह से दोबारा कवर किया। जब हवा चल रही थी तो मैंने बाहर का मौसम देखने के लिए अपने गेट पर आया, क्योंकि मुझे जाना था। फिर मैंने अपना गेट ओपन किया और पढ़ाने चल दिया। फिर जब मैं अपने ऑफिस पहुंचा तो थोड़ी देर बैठा और अपना थोड़ा रिवीजन किया। रिवीजन करने के बाद क्लास में पढ़ाने चला गया।